हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सेल एंड सर्विस में अब सभी लोगों को तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं के इस्लाम वेस्ट बंगाल मुर्शिदाबाद से आज लेकर आया हूं एक देखिए LG 32 इंची LCD लेके। इसका मॉडल नंबर पहले दिखाता हूं आपको। तो देखिए इसका मॉडल नंबर है 32LK311TB। इसका मॉडल नंबर है। पहले इसको प्रॉब्लम दिखाऊंगा। इसका प्रॉब्लम है नो साउंड। इसमें कोई साउंड नहीं है। पिक्चर सही है लेकिन साउंड नहीं है इसमें। तो इसको पहले खोल के आपको इसका प्रॉब्लम दिखाऊंगा। तो मैंने पहले से ही इसका स्क्रू खोल कर रखा था, तो इसको बैक कवर खोल दिया। तो देखिए ये मदरबोर्ड है। इसमें हमने ऑडियो पिन लगा दिया। पहले पावर देंगे। पावर ऑन किया तो देखिए बैकलाइट जलेगा। ये देखिए बैकलाइट जल गया। तो इसका प्रॉब्लम है इसमें साउंड नहीं है, तो वो दिखाऊंगा पहले। देखिए पिक्चर बन रहा है, पिक्चर सही है लेकिन इसमें साउंड नहीं है। देखिए स्पीकर है, स्पीकर में कोई साउंड नहीं है। कोई भी साउंड नहीं। तो इसका प्रॉब्लम है। तो इसको हम सॉल्व करके दिखाएंगे क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो पहले हमने साउंड ऐसी है, यहाँ से जो कॉइल दिया हुआ है, कॉइल से स्पीकर में बूस्टिंग होकर साउंड जाता है। तो ये तो नहीं साउंड आ रहा है, तो हमने पहले दोनों स्पीकर को चेंज करके देखेंगे। उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम देखेंगे। तो मेरे पास दो स्पीकर है, LG का ही है, लेकिन ये 24 इंच का स्पीकर है, लेकिन ये भी चल जाएगा यहाँ से। इसका दोनों मैग्नेट का स्पीकर था, लेकिन इसमें एक मैग्नेट है, तो अभी इसको लगाएंगे। हमारे पास वो स्पीकर नहीं है, ये पुराना सेट है ना, तो वो स्पीकर नहीं मिलेगा। तो हमने ये स्पीकर से ही काम चला देंगे। तो देखिए हमने पहले ये दो स्पीकर को पहले लगाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे स्पीकर का प्रॉब्लम है या मदरबोर्ड में कोई प्रॉब्लम है। तो हमने दो स्पीकर को कनेक्ट कर दिया वायर के माध्यम से। तो देखिए, तो इससे पहले हमने जो स्पीकर चेंज किया उस स्पीकर को पहले चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम था। हमने पहले नहीं चेक किया, तो पहले चेक करेंगे, उसके बाद हम उस स्पीकर में देखेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं। तो इसको पहले हम ओम्स बाजार मोड में रखा है मीटर को। तो देखिए इसमें कोई ओम्स नहीं आ रहा है, कुछ थोड़ा सा आ रहा है ज़्यादा, लेकिन चला जा रहा है। इसमें कोई ओम्स नहीं है, बाजार भी नहीं बज रहा है। तो ये तो 100% ख़राब है। द्वितीय स्पीकर देखते हैं, इसमें कुछ बाजार आ रहा है लेकिन इसका ओम्स ज़्यादा दिखा रहा है, तो ये भी ख़राब है। तो ये दोनों तो ख़राब ही है, इसलिए नहीं साउंड आ रहा है इसमें। तो नया दो लगाया, तो इसको चेक करेंगे पहले। तो फिर से हमने सप्लाई देंगे, उसके बाद इसको चेक करेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं। देखिए सप्लाई दे दिया, बैकलाइट जलेगा, बैकलाइट ऑन हो गया। तो इसमें फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, तो क्या प्रॉब्लम है, दिक्कत क्या है। तो सॉरी, इसमें जो हमने जैक पिन लगाया था उस साउंड का, वो गलत पिन में डाला। तो अभी देखिए
साउंड तो चला आया, लेकिन हमने स्पीकर का प्रॉब्लम समझ के इसका कनेक्शन खोल दिया था। तो फिर से जोड़ रहा हूँ कनेक्शन, और साउंड दिखाऊंगा आपको कि साउंड आ रहा है कि नहीं। तो देखिए साउंड आ रहा है। तो ये तो मदरबोर्ड ठीक है, लेकिन साउंड भी सही हो गया है। तो हमने स्पीकर सही रहेगा और साउंड नहीं होगा तो उसके लिए क्या प्रॉब्लम होता है वो भी आपको दिखाऊंगा। तो हम चलते हैं मदरबोर्ड के पास। तो स्पीकर को पहले हमने स्पीकर का पॉइंट में लगा देंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो हमने स्पीकर के जगह पर सेट किया, दूसरी को भी सेट करेंगे। उसके बाद आपको और कोई प्रॉब्लम होगा तो दिखाऊंगा कैसे वो उसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये मदरबोर्ड, इसमें जो ऑडियो जाता है वो ऑडियो पिन यहाँ पे जो स्पीकर लगा दिया हमने दोनों स्पीकर को। तो इसको पहले बाद में हम गम से सेटिंग करेंगे, नहीं तो ये लगाने के बाद गिर सकता है। इसका जो नाट तो मैचिंग नहीं हुआ, तो इसलिए गम से जोड़ेंगे। यह ऑडियो वीडियो का पिन है, तो इसमें ऑडियो जाता है प्रोसेसर आईसी को, और उससे साउंड आईसी को आता है। तो इससे आके जो दो कॉइल से बूस्टिंग होकर दोनों स्पीकर से जाता है। तो ये जो स्पीकर सही होता है तो इस आईसी का प्रॉब्लम होता है ज़्यादातर, लेकिन हमने पहले चेक करेंगे, इसका ऑडियो चेक करेंगे, वो ठीक सही है तो अच्छा है, नहीं तो इसमें मॉड्यूल लगाएंगे हमने। तो मॉड्यूल लगाने का तरीका है जो यहाँ से जो 5 वोल्ट है, 5 वोल्ट लेके हमने मॉड्यूल में देंगे, और यहाँ से हम ऑडियो देंगे, और मॉड्यूल से आउटपुट करके ये जो स्पीकर है, स्पीकर से हमने जोड़ देंगे। तो हमने मॉड्यूल लगाने से ऑडियो दोनों जगह से ले सकता है, एक यहाँ पिन से और दूसरा साउंड आईसी के बीच से, साउंड आईसी जहाँ से ऑडियो इन होता है उससे। तो हमारा यहाँ से ऑडियो लेने से एक प्रॉब्लम होता है कि यहाँ से ऑडियो लेंगे तो हमारा रिमोट में और साउंड अप डाउन नहीं कर सकते हम, और यहाँ से लेंगे प्रोसेसर आईसी के बाद जो ऑडियो आईसी में इन होता है, यहाँ से लेंगे तो हम प्रोसेसर आईसी तो कम करेंगे, तो वो हम वॉल्यूम में कम कर सकते हैं। तो इसका तरीका है सही करने का। तो हमने पिक्चर देखे और साउंड दिखाएंगे आपको। हमने पहले स्पीकर को गम से जोड़ेंगे, नहीं तो साउंड जब देंगे ज़्यादा तो इसमें आवाज़ आएगा कंपन का, इसलिए हमने गम से इसको सेटिंग करेंगे। तो सेटिंग कर दिए, और हमने नया तार भी यहाँ से लगा दिया, और पुराना जो तार था वो ख़राब हो गया था, उसका पिन में कार्बन आ गया था, इसलिए इसको
फेंक दिया और नया तार से हमने इसको सोल्डर करके जोड़ दिया। तो ये पावर सप्लाई बोर्ड और ये मदरबोर्ड, ये दोनों बोर्ड से ही एलईडी एलसीडी चलता है। तो इसका देखिए साउंड भी आ गए और पिक्चर भी सही चल रहा है। तो इसे ठीक हो गया। ये साउंड अच्छी तरह से आ रहा है और कोई दिक्कत नहीं है। तो और कोई जानकारी के लिए हमको व्हाट्सएप से मैसेज कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को आप सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़ और बेल आइकन को दबा दीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो आज के वीडियो यही तक है, अगले वीडियो में ज़रूर आऊँगा और कोई प्रॉब्लम लेके। तब तक के लिए विदाई लेते हूँ और सभी लोगों को शुक्रिया। गुड बाय, जय हिंद।